afternoon, everyone. I, Shiksha, student, first year BJMC, Delhi Metropolitan Education, welcome you all to the 37th episode of the Vibrant India series. I also welcome our viewers who are watching us live on Facebook. Vibrant India series is an initiative of DME Media School for celebrating 75 years of India's independence. This series will be a year-long exercise. As a part of this series, we invite inspiring personalities for online talk, interview and interaction with our students. The invited personalities for this series are from all walks of life and from all parts of the country. And today, our special guest is Mr. Rajendra Singh. I would like to take a moment and introduce Delhi Metropolitan Education to our viewers. DME is an A-grade premier educational institute affiliated to Guru Gobind Singh Indraprastha University, New Delhi, and approved by the Bar Council of India. The institute offers BBA, BALLB and BBALLB with BCI approval and BAJMC programs. DME believes in imparting world-class education to its students while training them to develop and enhance their skills. This education and training enables them in taking up challenges of industries and creating a space for themselves with their competence and vigor. DME Media School is one of the most promising media institutes in the country. It offers BA in Journalism and Mass Communication. It is recognized as a school focused on the growth of its faculty and students through academic and co-curricular activities. Major flagship events and initiative of this school include P.G. Varghese's lecture series, peer-to-peer FDP, International Film Festival City, International Conference ICANN, and Vritika, Convention of Media Students, and newly added in the list is this Vibrant India series. It is our privilege to introduce to our guest the personality of the 37th episode of VIS. Over to you, Yash. Thank you, Shiksha. Mr. Rajendra Singh is the former ACP Delhi Police. He is an ace investigator who has been instrumental in solving many sensational cases reported in Delhi and other parts of the country. He completed 34 years unblemished and outstanding service in Delhi Police. Having joined Delhi Police as sub-inspector in 1986, he was promoted to inspector in 1994. He has worked as the station commander, SHO of Lodhi Colony and Saket Police Station. He has also worked as the ACP Operations and District Investigator Unit and Sub-Divisional Kalyanpur and ACP Dwarka. During the course of career, ACP Rajendra Singh has solved many important cases such as Dola Kuan gang rape case, Jyoti Singh gang rape case, Jigsa murder case, Sunanda Pushkar murder case, arrested super thief Bunty in twice. While serving as the ACP Dwarka, he had launched several community welfare related schemes. One such scheme was All Women Bike Scheme to visit nearby metro stations, parks, and market places to interact with women folk and give them safer environment. During the lockdown, a new scheme was introduced in association with Manipal Hospital for the newborn babies and pregnant women during lockdown period, and arranged vaccination and consultation at their doorsteps in the times of lockdown. Sir has completed his Bachelor from University of Delhi and postgraduate from Rajasthan University. He has also completed LLB from University of Delhi and has delivered lectures in police training colleges, management colleges, law universities include the NLUs. He has positively contributed towards the healthy growth and development of police institutes. As a legal professional, he had assisted his fellow police officers with legal consultations. One special aspect about sir is his experimentation with reformative aspects of policing and addition to punitive policing and turned a few hardcore criminals into a world-class forces. He has been conferred upon all medals and awards meant for policemen in his entire police career. I now requested the technical team to show some glimpse of their life. Hello,
thank you so much, sir, for joining us today. It is indeed an honor to host you. I now request Dr. Manasvi Maheshwari, Associate Professor, DME Media School, to welcome the guest. Thank you, Shiksha. Welcome, everybody, in episode 37 of Vibrant India series. We launched this digital program on August 9 in 2021 on the anniversary of Quit India Movement. Vibrant India series is a tribute to all those people who made supreme sacrifices for the independence of our motherland. India will be completing 75 years of independence this year. We started celebrations last year only. This program has been launched as a part of these celebrations. In the first episode of Vibrant India series, our guest was Brigadier P.K. Saxena, who served the country in two wars. Following this, Madam Bhavreen Kandhari, a well-known environment activist, Professor Ujjwal Chaudhary, senior media educator and columnist based in Kolkata, Dr. Nakul Parashar, science communicator and director of the Gyan Prasar, Dr. Monisha Behel, social activist from the Northeast based in Tejpur, Mr. Rajesh Badal, senior journalist, writer, filmmaker, and broadcaster, Colonel R.K. Dargan, professor and advisor of Amity School of Communication, Amity University, Noida, graced this program. To name the other celebrated personalities in this series, Mr. Ashish Kulkarni, the pioneer of animation industry in India, based in Mumbai, Madam Tripti S. Singhal, an entrepreneur and startup consultant, Captain Dharamveer Singh, a versatile personality and an army man, Madam Jyotika Kalra, member of National Human Rights Commission, Mr. Sanjay Banerjee, a sports journalist, broadcaster, and commentator, Mr. Augustine Veliat, communication specialist with UNICEF, Captain Indrani Singh, a pilot and entrepreneur, Ms. Vibha Lakera, a social activist, Mr. Arvind Gaur, a theater personality, Ms. Dr. Sachidanand Joshi, a writer and educational administrator, Lieutenant General Sanjay Kulkarni from the Indian Army, Dr. Gurmeet Singh, author and global Hindi educator, and squadron leader Prerna Chaturvedi, a veteran of Indian Air Force, were our guests. Since the beginning of 2022, Mr. Shambhunath Shukla, senior journalist, columnist, and author, Mr. Lakshmi Shankar Vajpayee, an eminent poet, commentator, and broadcaster, Sufi Sayyid Azmal Nizami, custodian of Sufi Dargah Nizamuddin Aulia, Dr. Dev Aikat, media educator from University of North Carolina in US, Ms. Pallavi Faujdar, an adventure motorcyclist and social worker, Mr. S.P. Rawal, an entrepreneur, author, and philanthropist, Dr. Mridula Tandon, doctor, social worker, and entrepreneur, Mr. Virendra Kumar Gaur, retired inspector general of BSF and author, Mr. Ashok Pradhan, bureaucrat, educationist, and social worker, Dr. Mridula Seth, mental health advocate and social activist, Mr. Balendu Sharma Dadich, a digital expert, media expert, and an advocate of Hindi and other Indian languages, Group Captain Ashok K. Chordia, an Indian Air Force veteran, Dr. Dorab Ghosh, a scientist and professor in IIT Delhi, Professor Manoj Kumar Sinha, Director of Indian Law Institute, Mr. Aditya Arya, eminent photographer, Director of Museo Camera, have graced the Vibrant India series. In the making of this country, we all play our roles as soldier, doctor, engineer, educator, journalist, lawyer, environment activist, social activist, as science communicator, filmmaker, as human rights protector, sports personality, writers, lawyer, theater artist, mental health advocate, and promoter of Indian culture and languages. Today, in episode 37, we have with us an inspiring personality, Mr. Rajinder Singh, former ACP Delhi Police. Welcome, Mr. Singh, to Vibrant India series, and I welcome you all. I now request Dr. Ambrish Saxena, Dean DME Media School and originator of BIS, to address the gathering and take the program forward. Over to you, sir. Thank you, Shiksha. So it's a matter of great honor for us that Mr. Rajinder Singh has accepted our request to be part of this program. And in every episode, there is a distinct personality, and that personality is so distinct that it's clear from the work of that person itself. So Rajinder Singh ji is known to everybody
Since whosoever is into news or read news or follows whatever is happening in and around knows him and his work, and he has such an illustrious career all through, and he has solved very many difficult cases, as we all know and we have seen in his profile. So today we will be fortunate enough to listen to him. And this is important for us since DME runs all the programs related to law and media, and particularly this program, which is organized by the media school. So for media students and teachers and all budding media professionals, this becomes very interesting, in the sense that tomorrow many of the students who are there in this session might be joining journalism or any other stream of media, and in journalism also, you might be looking into the reporting side or doing the crime reporting, and also even in legal reporting, a lot of such things which Mr. Rajinder Singh has been handling. All those things will be a part and parcel of the career of that person who joins journalism. So and then if you look at from the perspective of a policeman, because as far as a policeman is concerned, we have not been having such kind of guest in a Vibrant India series. Earlier there have been people from different walks of life, from defense forces, from BSF, from army, from air force. All those guests used to be there, but Mr. Rajinder Singh is the first person who is in a way representing the police force in this program, Vibrant India series. And if we further look into this relationship of media and the police, because when you are working in a media organization, whichever capacity, even if you might not be dealing with day-to-day reporting, even then the working of police is something which you have to deal with in one way or the other. All kind of news reports which we read either originate from the police working or the defense forces, or from the political stream, or from the law stream. So that is how for media persons, it becomes all the more important to understand as to how the police functions and how the police serves the society by solving all such cases which are really important for us, for the society, so that there is more law and order, there is more security in our society, and our society can move ahead. So Rajinderji, we are talking about this as to how this relationship between media and police is important, how police is important in the service of the society, and to make sure that we live a life which is full of dignity, which is secured, which is safe. So that's the great job that the police does for the society. And I was also telling this that this is the first program where a policeman has been invited. We have been guests from all walks of life, but definitely we would like to know today a completely different perspective. So main aapka swagat karta hu Rajinder ji is karyakram mein, Vibrant India series mein. And in the first part of this program, as is customary, we will try to know your life journey. How did you start? What kind of challenges you faced? Whether this was the first choice that you took up, and once you were in the force, how was your life? Whether you were knowing that you are going to do something greater for this society, for this country, in your career. So, and whatever experiences and anecdotes, we know many things, but if you can throw some new light to whatever we know already, तो ऐसी सारी चीजें हम आपसे सुनना चाहेंगे जो आपके पूरे करियर में बहुत ही इंपॉर्टेंट उसके पड़ाव हम कह सकते हैं, और उसके बाद हम आपसे कुछ सवाल करेंगे, मतलब सवाल करेंगे कुछ और आपसे और चीजें जानने की कोशिश करेंगे. सो यहाँ पर राजेंद्र जी, मैं आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूँ और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ दैट प्लीज टेक दिस सेशन फॉरवर्ड.
Thank you, Dr. Ambarish Saxena, and a professor and dean of Delhi Metropolitan Education, and Dr. Manasivi, Mrs. Shiksha Sen, Yash Joshi, and all the participants here in the meeting. So I am very delighted to have this opportunity to interact with you people as a police officers, because you just rightly said you have called police officer first time at this platform. So you can visualize ki how neglected the police officers are in the society. But I'm not... ऐसा नहीं है राजेंद्र जी, हम कोशिश कर रहे हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को लेके आए, और ये हमारे लिए खुशी की बात है कि आप आए इस प्लेटफॉर्म पे आज. तो कहते हैं ना सर, सोसाइटी का जो एक मिरर होता है, अगर सोसाइटी के किसी का वेलबींग या सोसाइटी के किसी स्टेटस को जानना है जी, तो मतलब जैसे पर्सनालिटी है तो उसके जूतों से देखते हैं कि भाई जूते अगर नीटली क्लीनली ट्रेड हैं, पॉलिश हैं, तो इसका मतलब आदमी की पर्सनालिटी अच्छी है. और किसी सोसाइटी का अगर जानना है तो उसका ये देखना पड़ता है कि इसकी पुलिस जो है वो कितनी एफिशिएंट है, कितनी अच्छी है, और उसके बारे में क्या परसेप्शन है लोगों की जी, तो जी. वो एक बड़ी इम्पोर्टेंट सी चीज है. बट इसको अदरवाइज ना लें, डोंट फील ऑफेंडेड, रूटीन की चीज है. और मैं इस, क्योंकि अभी जितने आपने नाम लिए हैं, तो आई थिंक आई एम मोर इंस्पायर्ड फ्रॉम देम रादर आई एम गोइंग टू इंस्पायर एनीवन. पर ठीक है, इट्स अ प्लेटफॉर्म टू इंटरेक्ट विद पीपल सो दैट आई कैन शेयर माई ideas, my belief about policing in Delhi, this capital city, in particular, and Indian police in general. So, वो एक चीज़ है. I am just start with the this vibrant India series. और पहली बात तो ये है कि I just come of a very humble family, but very humble, very ruler and middle class family. My father was a teacher. He was shifted to Delhi. So ultimately, the whole family shifted to Delhi. I had no idea that I will become a police officer in life. By default, I joined this force. वो कहते हैं ना, एक आप जो है कहीं जाना चाहते हैं और वो एज ए स्टॉप ओवर जो है आप कहीं लैंड अप हो जाते हो. तो द सेम थिंग हैपेंड विद मी. आई जस्ट वांटेड, आई वॉज एस्पायरिंग फॉर टू बिकम ए टीचर लाइक यू. बट चलिए, जो भी जिंदगी कराती है. बट रियली आई एंजॉयड माई होल कैरियर. वो कहते हैं ना कि डेस्टिनी जहाँ ले जाती है वो सबसे अच्छी चीज होती है. एंड माय डेस्टिनी ब्रॉट मी इन दिस वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी चैलेंजिंग जॉब. और आई एम फुल्ली कंटेंटेड, फुल्ली सेटिस्फाई व्हाट एवर आई हैव डन ड्यूरिंग माय 35 इयर्स कैरियर ऑफ पुलिस. तो इट वाज वेरी वंडरफुल एक्सपीरियंस. एंड देर आर मैनी स्टोरीज, मैनी एनकाउंटर स्टोरीज, मैनी बिग स्टोरीज अबाउट पॉलिसिंग, अबाउट पुलिस एंड हाउ द पुलिस सिस्टम वर्क्स. तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है बच्चों के लिए. अभी बात करेंगे, ऑलमोस्ट जर्नलिस्ट हैं, और जर्नलिस्ट के साथ तो पुलिस का बहुत ही एक होता है ना, चौली दामन का साथ है. मैं एक फॉर लाइटर नॉट पे बताना चाहूंगा कि जब जर्नलिस्ट थे मेरे दोस्त होते थे, जब मैं बंटी वगैरह जो सुपर चोर बंटी इस टाइप की जब अरेस्ट होती थी, तो बहुत अच्छा उनसे इंटरेक्शन था. वी हैड बस्टेड ऑलमोस्ट 300 हार्डकोर क्रिमिनल्स गैंग्स व्हाइल आई वाज पोस्टेड इन साउथ डिस्ट्रिक्ट. So at that time, we used to have very close interaction with all the media persons, media people who were crime reporter basically. So वो जब भी आते थे, मैं तो मुझे एक उनका बड़ी help मिलती थी हमेशा. मैं कहता था जो criminal हमसे पकड़ा नहीं जाता था, we were unable to map some particular persons who used to come to Delhi and commit crime and go away. तो वो क्रिमिनल्स के लिए हमें क्या करते थे यार, हमारे एफर्ट्स तो क्रिमिनल को दिखाई नहीं देंगे कि व्हाट एफर्ट्स वी हैव पुट इन ऑन द ग्राउंड टू नैब ऑल दोस पर्संस. तो उनको कैसे रोका जाए, एटलीस्ट वी कैन नॉट डिटेक्ट द क्राइम विच हैड ऑलरेडी टेकन प्लेस, बट एटलीस्ट वी कैन प्रिवेंट फर्दर स्पेट ऑफ क्राइम. तो हमने फिर जो अपने जर्नलिस्ट दोस्त थे उनको कहा यार आप इसके ऊपर स्टोरी करो कि पुलिस ने आज ऐसा ऐसा लगा रखा है. छोटा नवाब था, उसका नाम मैं स्पेसिफाई कर दूं, तो यूपी से आके यहाँ बड़े अच्छे अच्छे रॉबरी करता था. तो बताया कि इसके बताओ कि पुलिस ने आज ये कर दिया, आज छोटा नवाब को पकड़ने में कामयाब हो जाएगी पुलिस, आज उसको जो है वहां लगा रखी है, वहां लगा रखी है. उन्होंने उस पर स्टोरी कर दी, और आपको बिलीव नहीं होगा कि हम और पत्रकारों के साथ मिलके हमने अगले फिर 20-25 दिन उसने कोई क्राइम नहीं किया. ही वाज शिफ्टेड समवेयर एल्स, बट एटलीस्ट वी कुड सेव अवर कैपिटल सिटी फ्रॉम द ऑनस्लॉट ऑफ दैट आर्डेंट क्रिमिनल्स. तो कई बार क्या होता है कि वी कैन यूज इन ए बेटर वे, वी कैन मतलब अल्टीमेटली वी सॉर्ट द सर्विसेज ऑफ मीडिया पर्सन फॉर द प्रिवेंशन ऑफ क्राइम. तो ये बेटर कोऑर्डिनेशन, एक पॉजिटिव कोऑर्डिनेशन है
जो हम यूजुअली कई बार करते हैं, और भी कई चीजें हैं, बट दोज मे नॉट बी डिस्कस एट दिस प्लेटफॉर्म, बट दोज आर इन द बेनिफिट ऑफ द सोसाइटी सिक्योरिटी और सेफ्टी। तो ये एक चीज होता था। पर चलिए, तो पहले मैंने बताया कि आई वॉज जस्ट मतलब सन ऑफ टीचर, तो आई जस्ट वॉन्टेड टू बी ए टीचर, एंड माई फादर ऑल्सो वॉन्टेड मी टू बिकम ए टीचर, बट लैंड अप वो कहते हैं ना, वो हर आदमी हिंदुस्तान में सिविल सर्विस जरूर तैयारी करता है, IAS IPS बनता है, तो हम भी उस तैयारी में लग गए, तो वो तो हुआ नहीं, लेकिन हम फिर अल्टीमेटली उसके बीच में दो चार जो और एग्जाम क्लियर हो गए तो उसमें हम फिर पुलिस के अंदर ज्वाइन कर लिए। लेकिन एक बार जब ज्वाइन कर लिया तो जो मजा आया, जो चैलेंजिंग जॉब है, जितना इंटरेस्टिंग है ये जॉब करना, और जितना आप, मैं ये कहूंगा कि गॉड के बाद अगर कोई पावरफुल है, किसी की डिस्प्ले होती है पावर, तो वो ये एक पुलिस ऑफिसर्स होता है। अगर उसको पॉजिटिव वे में करे तो जनता का इमीडिएट जो रिलीफ उसको मिलना चाहिए वो इमीडिएटली मिल जाता है आपको। ठीक है, कोर्ट कचहरी एक डिसीजन बाद में मिलता है, लेकिन यू कैन डिलीवर इमीडिएट रिलीफ टू द पीपल हु आर इन डायर नीड ऑफ दोस सिक्योरिटी और सेफ्टी थिंग्स। तो ये मैं कहूंगा कि पुलिस ऑफिसर की जॉब जो बहुत ही चैलेंजिंग है, अगर वो उस चैलेंज को इन द इंटरेस्ट ऑफ ह्यूमन बीइंग लेता है। तो मैं छोटी छोटी चीजें हैं जो मैं बताना चाहूंगा कि फर्स्ट टाइम मेरी हरिनगर पुलिस स्टेशन में पोस्टिंग हुआ तो वहाँ जेल रोड का, हाँ आप जानते हो कि जो भी यहाँ कैपिटल सिटी में, तो जेल रोड दे यूज टू हैव एनक्रोचमेंट ऑन द रोड साइड, तो 200 के करीब दुकानदार थे, तो आप समझते हो कि उसमें जो है कहीं ना कहीं कोई ना कोई नेक्सस रही होगी सिविल अथॉरिटीज की तरफ से भी, पुलिस है, तो वो काम धंधा चल रहा था जिससे पेडेस्ट्रियन को और जो है ट्रैफिक को भी काफी नुकसान होता था। तो वो पहले नियर लगा, तो क्या किया मैंने, एकदम नया नया था, जो उसको कहते हैं वर्दी पहनते हैं तो आपको लगता है कि पता नहीं आप क्या कर देंगे, तो इनिशियली वो जो फिल्में देख के आते हैं तो हमें लगा कि ये फिल्में देख के जो चीज की जा सकती है हम भी चलो इसको करते हैं। अल्टीमेटली हमने एक दिन लिया अपनी गाड़ी, दो चार मेरे अपने जैसे आदमी लिए, और वो सारा रिमूव कर दिया, 200 मकान जो 200 दुकानें थी उसका सारा बिल्कुल एकदम क्लीन कर दिया, क्लियर कर दिया वो सारा का सारा, और वो जो भी सामान था जमा था, लीगल जो भी एक्शन बनता था उसको लिया। तो अल्टीमेटली क्योंकि वो सालों से चीजें चल रही थी, सारे इकट्ठे हुए, मेरे अगेंस्ट प्रोटेस्ट हुआ और सारे के सारे आदमी DCP के पास चले गए, देखो जी ये क्या है, कल का नया लड़का आया, देखो हमारा क्या कर दिया, सालों से 25 साल से हमारा बिजनेस चल रहा है, हमारे को लॉस है इतना, तो हमें करना ही पड़ेगा, डिस्प्ले करना पड़ेगा, अदरवाइज हमारी सामान नहीं बिक पाएंगे, ये नहीं है। बट माई DCP वॉज वेरी इंटेलिजेंट, वो तो बोले देखो भाई मैं अगर आप आए हो तो मैं आपकी सुनना जरूर चाहता हूँ, लेकिन मैं उसको क्या कहूँ कि भाई आप ये लीगल काम मत करें या आप हट जाएं, छोड़ दें। तो अल्टीमेटली उन्होंने जो है उसको कहा कि भाई जो पुलिस ऑफिसर ने किया है वो बिल्कुल ठीक किया, मैं उसको बिल्कुल रोक नहीं सकता, ठीक। तो दैट वॉज द फर्स्ट जो है टेस्ट ऑफ सक्सेस, और वो मुझे जो इनिशिएटिव लिया था मैंने लाइफ में, फर्स्ट इनिशिएटिव था मेरा कि एज आफ्टर ज्वाइनिंग दिस पुलिस फोर्स, और वो क्लिक हो गया, सक्सेसफुल हो गया। तो जब एक बार अगर आप कोई डिसीजन लेते हो और वो सक्सेसफुल हो जाता है तो आपको लगता है कि भाई आप इसको और आगे बढ़ा सकते हो, तो ये एक एक इंस्पिरेशन अपने आप में मिलती है और अपने आप को एक हौसला बढ़ता है कि ठीक है हम ये काम कर सकते हैं, बहुत ज्यादा ऐसा डिप्रेसिंग माहौल नहीं है, एंड वी कैन प्रोसीड फर्दर। ऐसे ही एक, क्योंकि जब तक पुलिस ऑफिसर्स की एक परसेप्शन है कि बहुत ही ऑनेस्ट नहीं है, तो लेकिन ऐसा नहीं है, बहुत ऑनेस्ट पर्सन है। तो ऐसा ही एक एग्जाम्पल और देता हूँ कि कैसे कैसे चीजें आगे चलती है। प्रोसिक्यूशन एक ब्रांच होती है हमारी, लीगल ब्रांच होती है, उसके अंदर जब हम फाइल चेक कराने जाते हैं तो कुछ छोटे लेवल पे कुछ ऐसा नेक्सस होता है कि फाइल हमारी किसी वजह से फंसी रहती है और वो नहीं हो पाती। तो मेरे सामने कुछ ऐसे एक्ट हो रहे थे कि ये फाइल कोई आए हेड कांस्टेबल ASI फटाफट निकलवा जाए और उसको फिर वापिस करे। तो इसी प्रोसेस में जब मैंने कई बार देखा कि मैं फर्स्ट टाइम आया था, 10 बजे आया था, और मेरे बीच के आदमी 10 आदमी पता नहीं क्या किया उन्होंने, और वो 10 आदमी अपनी फाइल निकाल के चले गए, आई वॉज स्टिल सिटिंग इन द रूम। तो मैं एकदम उसके रूम में घुस गया तो मुझे कुछ ऐसी चीजें दिखाई दी जो बहुत अच्छी नहीं थी। तो मैंने उनको कहा कि मेरी ये फाइल ये पड़ी है और ये आप कर देना, अगर नहीं किया तो फिर जो है मैं या तो ये पुलिस जॉब छोड़ दूंगा या फिर आपको छुड़वा दूंगा। दैट वॉज टोटली ब्लंट। और मैं आपको बताता हूँ, फर्स्ट वो फाइल मेरी उसी दिन निकल के इवन मोटरसाइकिल के थ्रू वापस पुलिस स्टेशन में पहुंच गई। बहुत मैं बड़ी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये मुझे फर्स्ट जो मैं टेस्ट है, बाद में तो आगे बहुत कुछ हुआ, लेकिन ये मुझे पहले पता लगा कि अगर हम रजिस्टर करेंगे और अपने कमिटमेंट पे रहेंगे और इफ यू विल ट्राई अवर लेवल बेस्ट टू मेंटेन अवर डेकोरम, मेंटेन द इथॉस ऑफ पुलिस सिस्टम, तो हम उसको मेंटेन करने में कामयाब हो जाएंगे। और वो फर्स्ट टेस्ट था जिस दिन मैंने ये
ये करप्शन वाला ये जो चीजें स्टार्ट हुई थी और अल्टीमेटली वो फिर एक थोड़ा सा वहां पर सब जान गए तो मेरी फाइल कम से कम नहीं रुकती थी और वो बहुत ही क्लीन जो है उसमें आती थी और वो टेस्ट फिर डेवलप होता चला गया, आगे बढ़ता चला गया। एक बात बताऊं, मैं चार प्रिंसिपल्स में जरूर विश्वास करता हूं कि सबसे पहले जॉब में या कोई भी जॉब हो टू टेक रिस्क, नो रूटीन जॉब। अगर आप रूटीन जॉब करते हो तो ठीक, आप 35 साल अपना काम करेंगे, रहेंगे, तनख्वाह मिलेगी, फैमिली होगी, सब कुछ ठीक रहेगा सभी के साथ, पुलिस नहीं सभी के साथ ऐसा ही है। लेकिन अगर आपको कुछ एटीट्यूड है, कुछ मतलब एक जॉब के प्रति एटीट्यूड, मैंने देखा पुलिस ऑफिसर जितने भी एनकाउंटर स्पेशलिस्ट आप भी देखते होंगे, वो ऐड़ा ऐड़ा रहता है ना, उनका दिमाग में जो है कि एक नई खुराफात, एक नई चीज होती है तभी वो कुछ कर पाते हैं। तो क्या एक एटीट्यूड, एक कमिटमेंट होता है वो जरूर होना चाहिए, एक रिस्क लेने की कैपेसिटी जरूर होनी चाहिए। अगर वो नहीं है आप में तो मुझे नहीं लगता कि जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स हैं वो आपके इतने एग्जाम्पलरी रहेंगे कि वो दूसरों को आप कुछ उसको सिखा सको या बता सको, रूटीन की चीज रहेगी। तो आपको हमेशा लाइफ में एक रिस्क लेने की कैपेसिटी जरूर हो, रिस्क लेना चाहिए। 50% आप वो लॉ प्रोबेबिलिटी है, 50% आप सही भी हो सकते हैं, 50% आप गलत भी हो सकते हो, बट यू कीप ऑन टेकिंग रिस्क, ये हमेशा अच्छी बात होती है। फिर सेकेंड प्रिंसिपल है टू कमिट मिस्टेक, जब आप रिस्क लेंगे तो डेफिनेटली आप उसमें मिस्टेक्स करेंगे और फिर मिस्टेक्स के बाद लर्निंग होगी, आप सीखेंगे कि ये दोबारा से मिस्टेक ना हो और फिर आप आगे बढ़ेंगे। तो ये एक बड़ा सिंपल सा एक लॉजिक है जिस ढंग से हमारी पुलिस जॉब में चलता है। मैं 3-4-5 एग्जांपल दूंगा जो छोटे छोटे, जिससे बच्चों को ये पता लग जाएगा कि भाई कैसे कैसे चीजें चलती हैं, भले रूटीन चीज नहीं है। मैं बड़े बड़े अच्छे आइडियल्स बना दूं कि मैंने ये किया वो किया। जब हम पहली बार रेड करने गए थे तो मेरे जो है ना, मेरा ये दिल भी कांप रहा था, मेरी पिंडियां भी कांप रही थी नीचे से, जो है ना वो हर जो नेचुरल एक चीजें होती है ना, कितना भी ताकतवर काम होता है आदमी, लेकिन जो फर्स्ट टाइम जाता है तो उसको हर जगह उसको डर लगता है, पता नहीं क्या होगा, गोलियां चलेंगी, ये होगा वो होगा। लेकिन जब धीरे धीरे आप 2-3-4 बार वही रिस्क आप लेते हो तो फिर आप इसका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बढ़ता है और फिर आप मिनटों के अंदर, सेकंडों के अंदर वो चीज कर लेते हो जो कई दिन आपको सोचने में गुजरने में लग जाते हैं। तो ऐसे ही थे, जैसे कि एक कई बार क्या होता है कि चीजें सिखाती हैं आपको। एक टेररिस्ट था, एक सस्पेक्ट था, तो उसको हमने बुलाया ऑफिस में। आते ही वो थोड़ा सा 60 ईयर्स के अबाव था, आते ही वो डर की वजह से वो वहीं कोलैप्स हो गया, मतलब एकदम से उसको हार्ट अटैक आ गया। हमें लगा अब क्या, तो इन द मीन टाइम जैसे हार्ट अटैक हुआ तो इट इज कंसिडर्ड टू बी ए केस ऑफ कस्टडी डेथ इन पुलिस स्टेशन और बहुत ही सीरियस एक रिपरकशंस होते हैं इसके। और तो सभी ने, क्योंकि जो भी वहाँ पुलिस ऑफिसर वहाँ रहते हैं तो उनको लगता है कि इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो एकदम से वो छोड़ के सभी चले गए और अल्टीमेटली मैं रह गया और वो जो है मेरे सामने वो पड़ा हुआ एक आदमी रह गया। तो अल्टीमेटली मैंने उसको उठाया, अपनी गाड़ी स्टार्ट की, बीच रास्ते में एक सॉर्बिट्रेट की गोली ली, उसको गोली दी और अल्टीमेटली मैं सफदरजंग हॉस्पिटल में गया। उसके बाद जितना भी मेरा स्टाफ भागा था गया था, वो वापस धीरे धीरे वहां पर आ गया और वो अल्टीमेटली सर्वाइव कर गया वो आदमी। तो क्या हुआ कि एक ऐसा सरकमस्टांस एकदम आपके सामने आ गया कि जिसमें आप कुछ नहीं कर सकते थे सिवाय करेज के, सिवाय कॉन्फिडेंस के, सिवाय कूल टेम्परामेंट के, आपके पास कोई ऑप्शंस नहीं है। तो उस ऑप्शंस को ही हम कल्टीवेट करते हैं, उसी से पता लगता है कि अगर हमने यहाँ कल्टीवेट किया तो वी विल लर्न मोर थिंग्स और वी विल कॉप अप विद दिस गिवन सरकमस्टांसेस एंड वी विल जो है इसमें सेल थ्रू। तो ये एक चीज थी, तो उसमें हमने सीखा कि भाई ऐसे ऐसे एक बार हम अनप्रिपेयर्ड कई बार चले जाते हैं रेड वगैरह में। बहुत ही एक डेस्परेट गांव था, उसमें रेड पे चले गए, एक आदमी को लेके हम 2 बार ऐसा इंसिडेंट हुआ कि हम क्रिमिनल्स को अपना दोस्त बना के गाड़ी में बैठा गए, क्योंकि जब रेड जाती है तो एवरीबडी गॉट अलर्टेड और वो जो अगर आदमी भी है वो भी वहां से डिसअपीयर हो जाते हैं, भाग जाते हैं हमारे आने से पहले, उनको सिग्नल हो जाता है। तो हमें कहा गया कि गाड़ी में ही एक क्रिमिनल टाइप बन के क्रिमिनल को अपने बीच में बैठा के जो हमारे पास अरेस्टेड था उसको ले गए थे हम। तो इन द मीन टाइम उसने कुछ ऐसा इंडिकेशन कर दिया कि जो हमारी समझ में नहीं आया कि भाई ऊपर से मेरे वेपन ले आना सारे और एक वेपन के अंदर गोली डाल लाना। उसने अपनी लिंगो के अंदर जो कुछ बताया अपने साथी को, हमें बताया कि ये मेरे सारे दोस्त हैं, हम जाके वहां बैठे और इमीडिएटली जैसे वो सारे वेपन्स लेके उसने उसकी डाली उसमें, उसमें से एक वेपन जिसमें को उसने बताया था वो छोटे वाले उसमें वो डाल लाना, तो वो आया और उसने उठा के एकदम से गोली चला दी। वो मेरे यहाँ से नकल की, मेरे साथ 2 ही आदमी थे उस टाइम और वो फिर वहां ऊपर क्रिमिनल्स भी बैठे थे, तो हमने सारी अपनी गोलियां खत्म करनी पड़ी, उसको उठा के गाड़ी में डालना पड़ा, बड़ी मुश्किल से जान बचा के भाग के आए बाहर, क्योंकि पूरे पथराव वहां पर स्टार्ट हो गया, बड़ी खराब सिचुएशन हो गई। तो और ये डेली होता हमारे साथ, जो पुलिस ऑफिसर्स हैं जो फील्ड में रहते हैं वो ऐसे सर्कमस्टांसेस से डेली रूबरू होते हैं। लेकिन क्या होता है कि हर चीज, हर स्टेप हमें कुछ ना कुछ आगे की चीजों को सिखाने की
कोशिश करता है। कई बार ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लाइफ में होती है, तो सिर्फ मेरा बताने का और भी है 6-7, मैं बहुत ज्यादा उसमें टाइम लूंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा। सिर्फ मैं ये एग्जांपल इसलिए बता रहा हूँ कि आप जब कुछ करेंगे तभी आपको कोई एक्सपीरियंस होगा, जब आप गलतियां करेंगे तभी आप एक्सपीरियंस होंगे। कोई भी आदमी बिल्कुल ठीक नहीं है, कोई भी आदमी पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है, हर आदमी एक डिस्टिंक्ट पर्सनालिटी है। हर आदमी को कंपेयर करना बिल्कुल ठीक नहीं है कि हम एक दूसरे को कंपेयर करें वो अच्छा है ये खराब है, डिस्टिंक्ट पर्सनालिटी है। अपने तरीके से अगर हम उसका अपनी एनर्जी के बेस पे, अपने रिसोर्सेज के बेस पे अगर उस कैपेसिटी को यूज करते हैं तो हमारे साथ बहुत ही बढ़िया रहता है। एक एनकाउंटर हमारा, एनकाउंटर तो बहुत सारे हुए थे हमारे, एक एनकाउंटर हुआ राजा गार्डन चौक के ऊपर, उसमें दो क्रिमिनल्स थे, बैठे थे, हमें डैश करना था, उनको रोकना था। तो कई बार मैं बताता हूँ कि पुलिस ऑफिसर, हमारे यहाँ सिस्टम क्या है कि जो सुपरवाइजरी ऑफिसर बताते हैं वही एक गॉस्पल ट्रूथ है, ऐसा नहीं है। एक कांस्टेबल्स भी आपको बहुत टाइमली कभी भी कुछ बता सकता है। तो अपने आपको ओपन रखें लर्निंग के लिए, कहीं से भी कोई चीज आपको मिल सकती है। ऐसा नहीं कि मैं एक ऑफिसर, एसीपी रैंक का ऑफिसर हूं तो मैं नीचे कभी सुनूंगा ही नहीं, क्योंकि जो आदमी पिकेट पे 10 साल लगातार काम कर रहा है तो डेफिनेटली वो मेरे से ज्यादा उसको एक्सपीरियंस है कि कैसे पिकटिंग करनी है, कैसे क्रिमिनल्स को रोकना है, कैसे अगर कोई सर्कमस्टांसेस ऐसा है, क्योंकि कई सर्कमस्टांसेस से गुजर चुका है। तो मुझे उसकी जो भी उसका इनपुट है उसको मानना चाहिए और उसमें बिलीव करना चाहिए। तो ऐसे ही एक हमारे इसमें केस में हुआ था, उसने कहा कि सर इसको मैं और उस तरफ वही थे, एक ओपन जिप्सी थी और हमने डैश करना था क्रिमिनल्स को, क्रिमिनल्स बहुत ज्यादा हार्ड मतलब पूरी तरह से जो है वेपन के साथ था। तो जैसे उसको डैश किया हमने तो उसने कहा कि मैं, हम जैसे एक ट्रैफिक का सिस्टम होता है कि राइट साइड से ओवरटेक करते हैं, तो मैंने कहा भाई ठीक है इसको ओवरटेक करके इसकी गाड़ी को जो है रुकवाने की कोशिश करो। तो उन्होंने कहा, ड्राइवर ने कहा नहीं सर ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, अगर मैंने इसको लेफ्ट किया तो गाड़ी को ये पेवमेंट से उछाल के और दूसरी तरफ निकल जाएगा और हम कुछ नहीं कर पाएंगे। मैं इसको दूसरी तरफ से लेफ्ट साइड से ओवरटेक करके और इसको सेंट्रल वर्ज के अंदर इसको दबा देता हूँ, वहां पर इसको कंट्रोल हो जाएगा। वो वैसा ही हुआ, वो सेंट्रल वर्ज में दोनों गाड़ियों के बीच में जाके वहां बहुत सारी गोलियां चली, करीबन 120 से भी ज्यादा गोलियां चली, उसमें 11 आदमी इंजर्ड हुए, 3 हम पुलिस ऑफिसर इंजर्ड हुए गोलियों में। उसके बाद अब मैं सिर्फ इसको इसलिए बताना चाहता हूँ कि कैसे अनप्रिपेयर्ड होते हैं पुलिस ऑफिसर्स, कि जब पीछे से आई जो गाड़ियां हमारी उन्होंने बिना देखे और वो जो चीजों को बहुत जंग ढंग से असेस नहीं कर पाए, हम भी उसमें ही फंसे हुए थे, वहां गोलीबारी भी चलती थी, तो उसमें काफी जो है इंजर्ड हुए। अल्टीमेटली हमें फिर एक सीख मिली कि भाई ये चीजें इस ढंग से ठीक नहीं थी। कैपिटल सिटी है और वो बहुत बड़ा एनकाउंटर था, बहुत हार्डन्ड क्रिमिनल थे उसमें, दोनों वहां मारे गए मौके पे। लेकिन उस केस ने हमें बहुत कुछ सिखाया कि कितना रेस्ट्रिक्टेड वे में फायरिंग हो, कितना लिमिट हो, कैसे इसको एग्जीक्यूट करना है सारे को, एक प्रॉपर प्लानिंग हो तभी हम काम कर सकते हैं। ऐसा एक कोसोवो में भी गए थे, तो कोसोवो में क्या हुआ, एक मैं वहाँ का एक स्टेशन कमांडर था, तो क्या हुआ कि वहां पर एक रॉक, एक दुब्रवा जेल है, जेल से कुछ क्रिमिनल्स ने तोड़ के और एक ज्वेलरी शॉप पे अटैक कर दिया, वहां पर दो आदमी मार दिए, दो पेट्रोल ऑफिसर थे उनको भी गोली लगी और वो जाके वो जंगल में चले गए वहां पर। तो फिर उनको घेर लिया गया, घेरने के बाद अमेरिकन जो है प्रोफेशनल्स आए वहां पर जो डिस्ट्रिक्ट में होते हैं, जो एक रेडिंग पार्टी होती है उनको बुलाया गया। दे टुक मोर देन 48 hours इवन आफ्टर गेटिंग एक स्पेसिफिक इनपुट की दैट दे आर हाइडिंग एट सच ए मतलब सम पर्टिकुलर प्लेसेस एंड इफ यू रेड इमिडिएटली तो वी कैन टेक कंट्रोल ऑफ ऑल द सिचुएशंस। इट वॉज माई ओपिनियन बींग इन चार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन, वी यूज टू डू ऑल दीज थिंग्स इन इंडिया वेरी फ्रिक्वेंटली, ठीक है। बट द अमेरिकन केम, वो फॉरन जो नेशनल्स थे, दूसरी जो रेडिंग पार्टी थे, उन्होंने अपना पूरा जो अपैरेटस था, पूरी तरह से जो उनके एंटी राइट्स गियर्स थे या जो कम्बैट गियर्स थे, उन्होंने अपनी तरह से पूरी तरह से उनको पहना, पूरा टाइम लिया, 48 आवर्स लगे वो, उसके बाद पूरा प्लानिंग करके पूरा उन्होंने रडार वगैरह लगाया, तब वो मूव करना स्टार्ट किया, लेकिन तब तक वो जा चुके थे, मतलब खत्म हो गए थे। तो हमने बड़ी हंसी उड़ाई थी, लेकिन मुझे लगा बाद में कि दे वर मोर प्रोफेशनल, वे अपने आदमी को बचाते हैं पहले, उसके बाद फिर कोई एक्शंस जो है वो लेते हैं, जो हमें भी यहाँ पर उन चीजों को करना चाहिए। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें सिखाती रही हैं हमेशा, तभी हम आगे बढ़े हैं। ये पहले के 1-2 साल के ही इंसिडेंट हैं जो हम हुए और उसके बाद हमें धीरे धीरे सीखने को मिला कि भाई इन चीजों में कैसे किया जाए। 2-3 आदमी थे, 2 हम आदमी हैं, 4 गैंगस्टर बैठे हैं, सभी के पास वेपन है, हमने इंटरसेप्ट कर लिया,
वी आर इल प्रिपेयर्ड, तो अल्टीमेटली कैजुअलिटी हमारे पार्ट पे होगी। तो ये हमारा हमारे इसको गैलेंट एक्ट कहते हैं, बहादुरी कहते हैं, हमें तमगे भी मिलते हैं, मेडल भी मिलते हैं, प्रमोशंस भी मिलते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम उस मामले में अनप्रोफेशनल भी कहलाए जाते हैं। तो ये एक चीज है जो पूरे प्रॉपर प्लानिंग, सुपरविजन, प्रिपेयरनेस किसी भी काम में, ना केवल पुलिस में बल्कि किसी भी काम में ये चीजें होनी चाहिए। इन्वेस्टिगेशन का जो पार्ट है उसमें तो बहुत सारे हमारे केसेस हैं, जैसे और ये भी ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम आप लगातार इन्वेस्टिगेशन करते रहते हो, फेलियर्स होते हैं आपके, कोर्ट में जब केसेस जाते हैं तो आपको पता लगता है कि किस ग्राउंड्स पर ये फेलियर हुए हैं। तो चाहे वो निर्भया के रहा हो, चाहे धोलकवा गैंगरेप फर्स्ट रहा हो, धोलकवा गैंगरेप सेकंड रहा हो, सोम्य विश्वनाथन का केस रहा हो, जिगीसा का रहा हो, जितने भी वेल नोन 7 करोड़ की रॉबरी है, 4 करोड़ की रॉबरी है, कन्हैया वाला केस है, तो सभी जो केसेस हमने साउथ में किए हैं बड़े बड़े, बंटी चोर का जो सुपर चोर बंटी था जिसका बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, जिसपे फिल्म भी बाद में बनी थी, तो ये सभी केसेस की इन्वेस्टिगेशन एक दिन का अफेयर नहीं था, वन डे अफेयर नहीं है। चाहे आप पत्रकार बने, चाहे जर्नलिस्ट है, चाहे कोई और चीज है, ये वन डे अफेयर नहीं होता। एक्युमुलेट करते हो आप वेल्थ, दो तरह की एक विजडम है, एक तो अपनी नेचुरल विजडम जो आप भगवान आपसे लाता है, एक नेचुरल टैलेंट होता है आदमी को हर जगह, वो जिस अगर वो टैलेंट के लायक आपको नौकरी मिल जाए तो आप बहुत जल्दी पहुंच पाएंगे। एक एकुमुलेटेड विजडम होती है, एकुमुलेटेड बाय वर्च्यू ऑफ योर एक्सपीरियंस, बाय वर्च्यू ऑफ योर लॉन्ग जर्नी ऑफ सर्विस, आप एकुमुलेट करते हो। तो एकुमुलेट और जब विजडम जो आपकी टैलेंट है, तो जो एकुमुलेट वेल्थ है ना, उसको अगर आप सही ढंग से यूज करोगे तो वो हमेशा फेलियर से सीखते सीखते आप जो है आगे जाके, और उन चीजों को हमने ये जो भी इन्वेस्टिगेशन करी थी, अब जैसे निर्भया की इन्वेस्टिगेशन थी, इट वाज नॉट द वर्क ऑफ ए सिंगल पुलिस ऑफिसर्स, मैं अपने आप को कहूँ या किसी और को, एक बहुत ही अच्छी एक डेडिकेटेड टीम थी, डेडिकेटेड प्रोसिक्यूटर्स थे, डेडिकेटेड टीम थी, इवन कॉन्स्टेबल टू लेकर कमिश्नर ऑफ पुलिस जो भी थे वो भी इसमें इन्वॉल्व थे सभी। तो ये बहुत ही अच्छा काम हुआ था, अगेंस्ट ऑल ऑड्स। हमारा पुलिस स्टेशन चारों तरफ से घिरा हुआ है, क्रिमिनल्स को मारने के लिए जनता जुटी हुई है, हमें लिंच उनको लिंचिंग करने का कोशिश कर रही है, हमें काम नहीं करने दे रही, पुलिस स्टेशन में घुस रही है, लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम्स हो रही हैं, कमीशंस की इंक्वायरी हमारे अगेंस्ट हो रही है, कोर्ट हमें मॉनिटर कर रही है, मीडिया हमारे अगेंस्ट है, तो सारी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हमारे अगेंस्ट हो गए थे। तो अगेंस्ट ऑल ऑर्डर्स जब आप डिलीवर करते हो तब उसका एप्रिसिएशन उसी क्वांटम में, उसी प्रोपोर्शंस में मिलता है, और जिसका रिजल्ट आप देख रहे हो कि कितना पेशेंस के साथ और कितना, हालांकि ये सभी को लगता होगा कितना बड़ा एजिटेशन था इसलिए जो है निर्भया केस में ये हैंगिंग हुआ है, ऐसा नहीं है। इट वाज डन ऑन द बेसिस ऑफ ओनली ऑन द बेसिस ऑफ एविडेंसेस व्हिच वर प्रेजेंटेड बिफोर द कोर्ट, ट्रायल कोर्ट, और जो आगे हमारी सीनियर जो है अपेक्स कोर्ट तक भी जो है ये सारा हुआ था। तो ये बहुत ही अच्छी थी चीजें, और कई बार आपको डिसीजन मेकिंग के अंदर ये चीजें करनी पड़ती हैं, और लाइफ में अभी तो खैर हमारे कम से कम 25 से लेके 35 के बीच में एनकाउंटर्स रहे हैं जिसमें कई क्रिमिनल्स हमने मारे भी है, लेकिन जो फर्स्ट जो बेस्ट पार्ट है मेरे पुलिस कैरियर का, कि मेरा आधा कैरियर जो है कम से कम 25 साल तो रहा है ये डिटेक्शंस के अंदर, एनकाउंटर्स हैं, अरेस्ट हैं, ज्यादातर स्पेशल सेल, स्पेशल स्टाफ और इस टाइप की यूनिट का, लेकिन जो लास्ट का लैग ऑफ कैरियर था वो था कम्युनिटी पॉलिसिंग का, एक्सपेरिमेंटेशन विद कम्युनिटी पॉलिसिंग, जो मुझे सबसे ज्यादा समझ, अभी तक हम क्या समझते हैं कि पुलिस क्या है, पुलिस एक लैंड ऑर्डर मेंटेन करने की प्रिवेंशन और डिटेक्शन की एक संस्था है, ये ऐसा नहीं है, ये बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड डेफिनेशन है पुलिस के बारे में। और यही हम जो है अब भी हमारी पुलिस जो अब मार जो हम खा रहे हैं, जो ब्रिटिश लेगेसी लेकर आ रहे हैं ना, पावर ओरिएंटेड कंसेप्ट जो है कि पावर ओरिएंटेड पुलिस ऑफिसर एक बड़ा तगड़ा होना चाहिए और वो बस जो कर दे वो ठीक है, उसकी बात हमेशा माननी जानी चाहिए, वो पावर कि उसके पास सारे राइट्स हैं। एक्चुअली क्या है कि सर्विस ओरिएंटेड आउटलुक की जरूरत है, और पुलिस जो है जो रेस्ट्रिक्टेड हमारी डेफिनेशन है कि सिवाय उसका सिर्फ उसका काम लाइन ऑर्डर है, प्रिवेंशन है, डिटेक्शन, ऐसा नहीं है। अब हम जो है एक ऐसी फोर्स जो है हम क्रिएट हो चुके हैं जिसके अंदर हमारा सोशल डिफेंस और सोशल चेंज की रिक्वायरमेंट है। पुलिस जो है एन इफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट, कैन बी प्रूव्ड एन इफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट फॉर सोशल डिफेंस एंड सोशल चेंज, और यही एक पॉजिटिव और कोलैबोरेटिव पॉलिसिंग का वो है। मैं दो एग्जांपल जरूर दूंगा
कि एक अब्दुल वहाब था, गुजरात का लड़का था, गुजरात के लड़के को हम यहाँ पर लेके आए दिल्ली में, अरेस्ट हो गया, उसने किसी एक लेडी को जो है किडनैप करके उसका छीन लिया था यहाँ लोधी कॉलोनी के एरिया में। तो अल्टीमेटली हमें कुछ इनपुट्स मिला, गुजरात में वो लड़के का लोकेशन आया, बहुत 18-19 साल का लड़का था, अल्टीमेटली हम उसको अरेस्ट करके लाए। वो एक टेररिस्ट इन्फेस्टेड एरिया था जिसमें वो रहता था, उसमें ज्यादातर टेररिस्ट बन चुके थे या कुछ बाहर चले गए थे। तो उस लड़के को जब हम लेके आए तो उसका फादर बिल्कुल साथ आया, तो बोला जी आप इस लड़के को यहीं रख लें, आप इसको जो भी करें, अगर ये वहां जाएगा तो ये 100% हार्डकोर क्रिमिनल बन जाएगा और ये इसका बड़ा काम गलत हो जाएगा, आप प्लीज इसको रख लें। तो हमने पहले तो उसको जेल में रखा, जेल में जब वो बेल हुई उसकी बेल हुई करीबन 1-1.5 महीने के बाद, जब उसकी बेल हुई तो हम उसको पुलिस स्टेशन में लेके आए। ही वाज सो टैलेंटेड, जो लड़का ही था उससे गलती भूख की वजह से उससे इंसिडेंट हुआ था, वो लड़का फिर हमारे साथ वहाँ क्रिकेट भी खेलने लगा उसमें ही प्रेमिसेस में, पुलिस स्टेशन के प्रेमिसेस में। फिर एक सब इंस्पेक्टर जो है डेडिकेटेड एक नए विचारों का सब इंस्पेक्टर उसके साथ लगा दिया, उसने उसको टाइप सिखाई, फिर हमने उसको एक नौकरी लगाया, फिर हमने उसको 4-5 साल एक स्कूलिंग में उसको डाला, फिर हमने एक जगह उसकी और नौकरी लगवाई। आज वो लड़का हमारे साथ रहता था, हमारे काम करता था, हमारी गाड़ी चलाता था, कंप्यूटर सीख गया, हमारी फाइलें भी कोर्ट में ले जाता था। आज वो 1.25 लाख का पैकेज ले रहा है गुजरात के अंदर, वो लड़का जो कभी चेंज नहीं होने के, जो अगर उसकी डायरेक्शन अगर चेंज हो जाती तो दैट इज कॉल्ड पॉजिटिव फेस ऑफ पॉलिसिंग, रिफॉर्मेटिव आस्पेक्ट ऑफ पॉलिसिंग है, दैट शुड बी यूज्ड। हम गोलियां बड़े मतलब वो हमारा जो एक रूटीन की कंसेप्ट है पॉलिसिंग की, वो आज की डेट में चेंज करने की जरूरत है। और ये द्वारका में हमने प्रैक्टिकली किया कोलैबोरेटिव आस्पेक्ट ऑफ पॉलिसिंग की, अकेली पुलिस कुछ नहीं कर सकती, जब तक आदमी उसके साथ नहीं आएंगे, जब तक सिटीजन्स जो है वो नहीं आ पाएंगे, तब तक कोई भी पुलिस कहीं भी कामयाब नहीं है, और ये हमें समझना जरूरी है। और उसके लिए हमने यहाँ पर किया, चाहे वो हमारी प्रहरी स्कीम थी उसमें भी हमने सोसाइटी को हमने सिक्योरिटी के सर्वे में खुद डाल दिया कि भाई जो सोसाइटी अपने आप ही रिवार्ड देगी, 400 सोसाइटी थी जो फर्स्ट सेकंड थर्ड आप ही लेंगे, सर्वे करेंगे, ये गाइडलाइंस हमारे जिसके घर जिसके सोसाइटी में इतने सीसीटीवी है, इतने बूम बैरियर लगे, ये लगे, तो सिक्योरिटी के गजट्स आदमियों ने जो मैं यहाँ ज्वाइन किया था, तो 5 सोसाइटी के अंदर सिर्फ ये गैजेट्स थे, आज 350 सोसाइटी के अंदर ये सारी चीजें लगी हुई है। तो वी हैव सिक्योर्ड एरिया, मतलब पीपल हैव सिक्योर्ड देयर ओन सोसाइटी देमसेल्व्स, पुलिस ने सिर्फ उनको सपोर्ट किया है। तो अगर हम खुद ही करना चाहेंगे, खुद ही सब कुछ करेंगे, तो पॉसिबल नहीं है। कोलैबोरेटिव आस्पेक्ट ऑफ पॉलिसिंग है जो हमें इसमें जरूरी है, और आज की डेट में एक्सपेरिमेंट जो है पब्लिक के साथ मिलकर जो भी हम करते हैं कि बेसिकली बने ही पब्लिक के लिए, पब्लिक के राइट्स को ही प्रोटेक्ट करने का काम है पुलिस का। तो ये अगर हमें जितनी जल्दी आज की मॉडर्न पुलिस को समझ में आ जाएगा उतना ही ज्यादा अच्छा रहेगा। क्राइम रोकना डिटेक्ट करना वो तो एक डेफिनेट एक चीज है। तो मेरा जो कंट्रीब्यूशन है, मैं जो अपना बता सकता हूँ कंट्रीब्यूशन, एक तो ये है कि मैं कम से कम मेरे पास 5 या 6 ऐसे हैं जो बहुत ही हार्डकोर क्रिमिनल थे और मैंने उनको चेंज करके उसको मेन स्ट्रीम में लाया, जो मैं समझता हूँ कि चाहे आदमी 5 ही क्यों ना मैं बदल पाया, लेकिन मेरे हिसाब से उन 5 ने फिर 15 उनकी कम से कम 5 की फैमिली जो है वो मुझे आज भी आशीष देती है, आज भी मेरे पास आते हैं, बहुत ही ज्यादा रेस्पेक्ट करते हैं। तो दैट वाज माय एक्सलेंट, वो तो मैं रूटीन के सारा क्राइम रोकने के लिए तो हमने पता नहीं कितने 300 गैंग और 10 करोड़ रुपए मतलब प्रॉपर्टी रिकवर की, वो तो आप प्रोफाइल में देखेंगे, तो वो तो एक अलग चीज है, वो जो हर पुलिस ऑफिसर करता है, मैं कोई बहुत ज्यादा खास नहीं, जो प्लेटफॉर्म जो सीट पे होता है तो ये उसका एक काम भी है, वो करता भी है, और फिर उसको मेडल रिवार्ड भी मिल जाते हैं, वो तो एक रूटीन की चीज है। मेरा सिर्फ बताने का मतलब ये है कि आप रूटीन से हटके जब अलग चीज करते हो तो उनको रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो वो एक चीज थी। और ये पब्लिक परसेप्शन को चेंज करने के लिए जो कम्युनिटी के साथ जो एक्सपेरिमेंट किए नए नए डिफरेंट, कि विमेन बाइक चलाई, विमेन एम्पावरमेंट किया, और सारा का सारा या कई और भी स्कीम चलाई जो सिक्योरिटी से रिलेटेड थी, जो बेसिकली सोशल चेंज और सोशल डिफेंस से रिलेटेड थी, उनको प्रैक्टिकली ग्राउंड में उसका यूज किया, तो वो जो है एक चीजें थी। एक क्रिमिनल्स भी ऑनेस्ट और स्टेट, और जो आदमी अपने प्रॉमिस को रखता है उसको मानते हैं पुलिस ऑफिसर, वो भी उसकी रिगार्ड करते हैं। बहुत अच्छी चीजें बताई अभी राजेंद्र जी ने, खास तौर से जो बाद में जिस तरह का उन्होंने बताया कि पुलिस का जो मुख्य रूप से जो स्वरूप है वो ये माना जाता है कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेनेंस की फोर्स है, बट इट्स इनफैक्ट मोर देन दैट, एंड देयर इज अ सोशल सर्विस एस्पेक्ट आल्सो इन द फंक्शनिंग ऑफ द पुलिस, एंड आल्सो दिस सोशल सर्विस एस्पेक्ट कैन वर्क
if people and police, they work together, as he gave the examples of the if the societies are handling their security concerns themselves in collaboration with the police. So though a core important aspect on which he emphasized on in this example is that it has to be a collaborative effort. So if we have to create a better society, police and people have to work together. And another aspect that is said, that the reformist approach, wherein criminals are not simply to be arrested and simply to be put behind bars and only the conviction will help, but at the same time, the police can also make an attempt to reform the criminals. So that is also very important, as the kind of examples that he narrated about this criminal boy from the Gujarat and all, and he said that there are 3-4 such examples that he has, wherein the criminals turned into professionals with the help, with the positive support, with the help of the police. So that is also one important face of the police. Normally people believe that police is, if the police is there, then not everything will go right, but that's actually a wrong perception, because the people like Rajinder Singh, as he himself said, there are more such policemen who are upright, who are honest, who are dedicated, and who want to do something good for the society, for the country, and they also sacrifice for that. Because they are involved so many times in daring acts, they challenge themselves, they are normally trapped into difficult situations, but they don't care for their lives, and they always keep in mind as to how the criminals can be contained and how the society can be devoid of any such thing which is detrimental to the growth. To ye jo police ka jo charitra hai, jo aspect hai, jiske bare mein Rajinder Singh ji ne baat ki, wo definitely bahut important hai. He also gave examples from the his US experience, wherein in the developed countries, if we compare the police of the developing countries, like India is a developing country that way. So there are more professionalism in the police of the Western countries. They are more equipped as far as the equipment is concerned, the gadgets is concerned, but then the approach that we try to make our society, which is free from the criminals, where there are no crimes committed, that is also important. And also another important thing that Rajinder Singh ji said, that we should always try to create a situation wherein the crimes are not happening. So it's not that when a crime has been committed, only then the police will come into the scene and investigation and conviction, all those things will be happening. But the police also tries to create all such kind of situations, whether we call it the patrolling which is done by the police, whether all such kind of efforts wherein an impression is given to the police that police is on the guard, and if they are committing the crime, then they will be immediately trapped. So all these things are also done by the police. So, and then the important principles of life, which Rajinder ji talked about, particularly the risk taking appetite. So if you cannot take the risk, then obviously there will be no results. And this he says, and I also accept this is something which applies to all walks of life. If you want to do something different, something extraordinary, so anybody has to be prepared to take the risk, because once you take the risk, only then there is a chance of getting some success. Otherwise, it will be all a routine thing in the society. And another important principle that he talked about is that we should be ready to commit mistakes.
Because whenever we are working, we will commit mistake. But the important thing is that we should learn from whatever mistakes are being committed. So if you are making efforts, mistakes are bound to happen. This is true in all professions. But we should make an attempt. We should make efforts. And if we are doing this, then even if today there is a failure, tomorrow there will be a success. And another thing that he talked about is about the courage. Because if you don't have the courage, you cannot do anything. Otherwise, it will be a completely routine kind of thing, wherein you are doing a 9-to-5 job, as most of us do. But then if you have the courage, you have the courage to take the risk, you have the courage to do something good, something beneficial for the society, only then there will be a change possible in the society. Also, he talked about the talent. Each one of us has some or the other talent, but then that talent has to be accompanied by our wisdom. And as Mr. Rajendra Singh put it, it has to be the accumulated wisdom, which means whenever we are working, we learn, we also get experience. And based on that experience, whenever we are doing something in future, that experience comes handy in our work. So we can always ensure an improvement in the society. So that is all that was there. We could learn from Mr. Rajendra Singh's experience. And as we know, that is known as a super cop, because it is Mr. Rajendra Singh who could solve all such kind of cases, which were really important for the entire country. It's not that these cases happened in Delhi only, but then since there's a national capital, so it is considered to be the safest. So that way, because if we take reference to the Nirbhaya incident, Nirbhaya incident was one such thing which attracted the attention everybody from all across the world. And the way this case was solved, and Mr. Rajendra Singh was instrumental in doing that all, and the way the conviction happened within the minimum possible time, and the whole thing happened, that is really remarkable. And this Daula Kumar rape case and all that he solved, and which ultimately infused the confidence among the women in the national capital, all that was really important. And it is again, Mr. Rajendra Singh is lucky that his life is full of adventures, and that has also figured in the entertainment world, wherein whatever he did, based on that, characters were built in so many films, whether we talk about Bunty and Bubbly, or whether we talk about the series which has come on the OTT on Delhi crimes, which is based basically on the Nirbhaya case. So all such are the evidences of the kind of work that Rajendra Singh does. And in general, if we try to put it in the working of the police force, this is actually the evidence, the way police works, and try to provide security to the people by giving them the confidence. So students, please come on the screen and ask your questions. Yeah. Jain sir, my name is Nikhil Gupta, and I'm a BJMC first year student. तो सर मेरे हिसाब से दो क्वेश्चन हैं, एक तो मीडिया के स्टूडेंट की तरफ से और एक जेन्युइन स्टूडेंट की तरफ से। तो मीडिया के स्टूडेंट की तरफ से मेरा एकसे पहला क्वेश्चन ये है कि जो आपने ज्योति सिंह केस या और भी रेप केसेस इस तरीके से सॉल्व किए हैं, तो उसमें मीडिया का रोल कैसा रहा, उस समय कैसा था, और आज का मीडिया का रोल कैसा है? क्योंकि कहा जाता है गोदी मीडिया है और बहुत एंटरटेनिंग मीडिया है, तो अब अगर ऐसे केस होते हैं तो क्या रोल रहेगा मीडिया का? एक तो मेरा ये क्वेश्चन, और एज ए स्टूडेंट्स मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि ऐसा बहुत बार देखा जाता है और माना भी जाता है कि या तो आर्मी में या पुलिस में स्टूडेंट्स या बच्चे वही जाते हैं जिनकी फैमिली में या दर पीढ़ी या उनके यहाँ कोई ना कोई एक बंदा होता है उसमें। ऐसा नहीं है कि एक इंस्पिरेशन से जाते, बहुत ही रेयर केस होते हैं। जैसा आपके केस में भी है, आप भी एक रूरल फैमिली में थे, आप आए दिल्ली,
आप करना कुछ चाहते थे, हुआ कुछ और, बट आप डेडिकेशन से किया, वो ठीक है, बट दिल्ली पुलिस क्या कर रही है, हम मीडिया के स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए कि इस तरीके के स्टूडेंट्स जाएं? ठीक है निखिल सर, थैंक यू मिस्टर गुप्ता, बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे आपने दोनों ही। पहला क्वेश्चन ये है कि आप जो है जो मीडिया के बारे में पूछा है वो इट डिपेंड्स अपॉन द अदर पार्टी, जैसे आप मेरे पास आए, अब कुछ पुलिस ऑफिसर्स ऐसे भी होंगे, कुछ मीडिया पर्सन भी ऐसे होंगे जो मैनिपुलेशन या थिंग्स को मैनिपुलेट करते हैं, रिजल्ट्स अपने डिफरेंट अपने इंटरेस्ट में उनको जनरेट करते हैं कई बार, तो मीडिया का भी पुलिस का रोल एक है कि हम जो है एक अच्छी सेफ और सिक्योर एनवायरनमेंट जनता को दें, और उसमें अगर हमें रिलेट होने की जरूरत पड़ती है तो हम रिलेट हों, अगर हमें अगेंस्ट जाने की जरूरत पड़ती है तो हम अगेंस्ट चले जाएं। अभी क्या हो रहा है कि मीडिया जो है, जैसे अब एक पुलिस ऑफिसर्स है, वी आर वेरी फ्रेंडली विद एवरी रिपोर्टर, समटाइम्स वी कमिट मिस्टेक, बट ही इज ऑलवेज हेजिटेंट टू रिपोर्ट अगेंस्ट अस बिकॉज ऑफ अवर क्लोजनेस, तो दैट शुड बी अवॉइडेड। आप हमने 15-20 साल का, उन्होंने हमारे जैसे कस्टडी डेथ हुआ, दे हाईलाइटेड, इवन मैंने प्रेस रिलीज दी कि इट दिस एडवर्स इंसिडेंट हैज टेकन प्लेस इन माय प्रेमिसेस, तो बेटर है मैं मेरे बारे में कुछ और जाने, बेटर है मैं उसको अपने तरफ से ही उसको बता दूं, तो वो फ्रंट पेज के ऊपर वो सारी की सारी रिपोर्टिंग हुई। लेकिन हमें इतना कॉन्फिडेंस था कि जो रिपोर्टिंग हम कर रहे हैं वो उनको फैक्ट्स अगर एक बार मीडिया पर्सन को मिल जाएगा ना तो बहुत अच्छा रहता, जब वो फैक्ट्स उसको प्रॉपर फैक्ट्स नहीं मिलता तब वो फिर जो है इधर उधर की जो चीजें लेके और वो उसको लिखता है, तो हमेशा फैक्ट्स पे जाएं, एक इंडिविजुअल जो क्लॉजनेस है वो वहीं तक सीमित रखें जब दोनों ही इंस्टीट्यूशंस को कॉपरेट करती हो, फायदा करती हो और अल्टीमेटली पब्लिक को फायदा होता है। अगर दोनों इंस्टीट्यूट इंडिविजुअल को फायदा कर रहे हैं, दोनों, एक पुलिस ऑफिसर को फायदा हो रहा है उसकी रिपोर्टिंग हो रही है, एक इंडिविजुअल को फायदा हो रहा है उसको कोई और बेनिफिट मिल रहा है, तो वो हमेशा गलत है, उसके लिए भी गलत है, उसके लिए भी गलत है। तो ऑलवेज थिंक प्रॉपर वे में, हमारे बहुत अच्छे दोस्त रहे हैं मीडिया में और वो बहुत अच्छे ढंग से लिखते हैं, हमारे अगेंस्ट भी लिखा उन्होंने, अल्टीमेटली तो वही हमारे अच्छे दोस्त बने जिन्होंने हमारे अगेंस्ट लिखा था फाइनली, पहले उन्होंने रिपोर्ट लिखी बहुत कि ये कर दिया ये कर दिया ये कर दिया, लेकिन जब उनको हमारे पास आए, जब समझे उन्होंने कि भाई इनका पर्पज ये है, तो अल्टीमेटली उन्होंने हमें हेल्प किया कि कैसे, मैंने अभी एग्जाम्पल दिया था वो छोटे नवाब का, वो उनके फैक्ट्स में नहीं था लेकिन अल्टीमेटली उनका पर्पज क्या था, तो सिक्योर द सोसाइटी, और उन्होंने हमारे साथ मिलकर उसको सिक्योर भी किया। तो एक पर्पज अगर प्रॉपर है तो कॉपरेट करें, अगर पर्पज इलीगल है, इंटरेस्ट एक इंडिविजुअल के इंटरेस्ट में है, तो उसको फिर कॉपरेट ना करें। ये तो था पहली चीज। दूसरी चीज थी जो आपने पूछा था कि ये देखिए, मैं डेस्टिनी में बहुत ज्यादा विश्वास करता हूं, आदमी डेस्टाइन, हम कितना भी कह लें कि वो मिलना चाहिए, बहुत लिमिटेड स्कोप है जॉब का, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, अपनी च्वाइस से जॉब मिलना आज के टाइम में इम्पॉसिबल, कई बार हम लैंड अप हो जाते हैं, जो जॉब नहीं चाहते तब भी लैंड अप हो जाते हैं, और कहते हैं लॉटरी, लॉटरी लगती है, लेकिन लॉटरी लगने के लिए भी आपको टिकट तो खरीदनी पड़ेगी ना भाई, लॉटरी भी तभी लग पाएगी जब हम बार बार टिकट खरीदेंगे, बार बार उस चीज के लिए एफर्ट्स करेंगे, आप सिविल सर्विस की तैयारी करें, चाहे जर्नलिज्म की तैयारी करें, चाहे और सक्सेस करने के लिए चलें, तो आपको मतलब कंटिन्यूसली एफर्ट्स करने पड़ेंगे, और अगर आपके दिमाग की, मैंने बताया था जब नेचुरल टैलेंट में अगर कोई जॉब मिल जाएगी आप अल्टीमेटली एक्सेल करोगे, नहीं मिलेगी तो आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने पड़ेंगे उस चीज को पाने के लिए। तो कहीं भी जाएं आप, किसी भी जॉब में जाएं आप उसमें अगर इंटरेस्ट लेके काम करेंगे तो उसमें ही बहुत ज्यादा स्कोप मिल जाता है। मैं ये कहता हूँ, एक छोटा सा एग्जाम्पल, आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं, एक जब मैं कोसोवो में था तो एक स्वीपर आती थी वहां पर पुलिस स्टेशन के अंदर, तो वहां कोई कास्ट रिलेटेड स्वीपर का सिस्टम नहीं है, एक बहुत ही प्रोफेशनल उनका एटीट्यूड है, वो आती थी, वो अपना करती थी, उसको वो हालांकि अपर कास्ट से थी जो उनके लैडर के अंदर है, लेकिन उसको इतना मजा आता था, इतनी प्रोफेशनल थी वो, करके हमारे साथ बैठती थी, चाय पीती थी, सिगरेट वगैरह पीती थी, पूरी लाइफ को एंजॉय करती थी, लेकिन क्योंकि उसमें उसको मजा आ रहा था, एक्सपीरियंस था। अब कोरोना के अंदर एक ह्यूमनिज्म का थिंकिंग है कि भाई हम क्या, मेरे क्या है, मतलब वो कहते हैं ना किसी का एक एम होता है या कुछ है, अब जैसे कोरोना में सभी पुलिस ऑफिसर्स ने, चाहे कोई भी है, सबने हेल्प की, तो अल्टीमेटली जनता की परसेप्शन बदल गई,
तो जिस चीज को हम अगर पॉजिटिविटी करना चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली जनता उसको बहुत जल्दी रिसीव करती है, वेल हमेशा नेगेटिव नहीं रहती। आप अच्छा काम करेगा तो अच्छा रेस्पॉन्स मिलेगा। अब मैं ही एग्जाम्पल हूं, मैं कह रहा क्रिमिनल्स ने भी अप्रिशिएट किया, जिनको मैंने मारा पीटा बंद किया उनकी बात कर रहा हूँ, दे अप्रिशिएटेड ए लॉट। लेकिन मैं सिर्फ उनके ना कभी रिलीजन पर गया, ना कभी उसकी फैमिली को इंसल्ट किया, ना कभी उसकी गर्लफ्रेंड को इंसल्ट किया, कभी भी नहीं। तो उनको पता था कि भाई मैंने गलत किया तो मैं फेस करूंगा ही करूंगा। लेकिन अगर आप उसके क्राइम से हटके उसके इंडिविजुअल उसको चोट पहुंचाते हो तो फिर अल्टीमेटली आपको भुगतान करना पड़ेगा, ये रोकने वाली बात जी। हाँ, और कोई स्टूडेंट जो सवाल पूछना चाहते हैं स्टूडियो में? गुड आफ्टरनून सर, माय नेम इज सौम्या सेन एंड माय क्वेश्चन टू यू इज दैट इन द 34 इयर्स ऑफ योर लाइफ एज अ पुलिस ऑफिसर, हैव यू एवर रिग्रेटेड द डिसीजन ऑफ becoming a police officer and joining the police department, and if not, then what was that driving force for you which kept you going? Thank you so much. There were only 2 days when I regretted. First day when I was going to join the force, I was apprehensive that I never wanted to be inducted in this force, but ultimately I went there and I joined that force. And second, then when last I quit the job after 34 years of job, because then I realized I was totally unhappy here. I have to leave this job because it was so interesting, it was so challenging, I enjoyed every moment of this force and I never regretted between that 34 years. Great. बढ़िया जब बहुत बढ़िया जॉब दिया राजेंद्र जी। हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आया। कहते हैं पुलिस बड़ी खराब है, लेकिन मुझे जिंदगी में सबसे अच्छा डिसीजन मेरा यही रहा जी। तो मैं आपको तो नहीं कहूंगा कि मैं टीचिंग छोड़ के इधर आया पर बहुत मजा आया, बहुत मजा आया। मैं तो कहूंगा कि बच्चे सारे ज्यादा से ज्यादा पुलिस ज्वाइन करें, क्योंकि अच्छा स्टाफ पुलिस में आएगा तो वी विल डिलीवर मोर गुड सर्विसेज टू द कम्युनिटी। हाँ बोलो विनायक सर। माय डाउट इज, जैसे आपने अनप्रोफेशनल का बोला, तो जब भी हम हीरोज ऑफ पुलिस का सुनते हैं तो कई लोग ये बोल के निगलेक्ट कर देते कि ये तो इनकी ड्यूटी है या इनका काम है, सो इस पे आपका क्या ओपिनियन है सर? बेटा देखो, अगेंस्ट एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस में ही किसी आदमी को लिवरेज दिया जाता है। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ही है कि जब एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस हैं, जैसे एक डॉक्टर है, हमारे जो है नेग्लिजेंट कंडक्ट कब कहलाता? आप एक प्रॉपर आपकी पास डिग्री है, यू कैन ऑपरेट अपॉन सम पर्संस, और अगर उसके दौरान कोई मिस्टेक हो जाती है तो दैट इज पार्डनेबल। वो पुलिस भी ये कहती है कि भाई इसको, क्योंकि ये इसके बियंड हिज पावर थी, बियंड हिज कैपेसिटी थी, ही हैज गॉट रिक्वायर्ड इंटेलिजेंस, रिक्वायर्ड डिग्री, एंड इवन देन द मतलब ही डाइड, द पेशेंट डाइड। तो सुप्रीम कोर्ट भी ये चीज कहते हैं, सेम थिंग इज एप्लीकेबल ऑन एवरीबडी, चाहे वो पुलिस में है चाहे कहीं है। हम जाते हैं कहीं भी वो रेड करने के लिए, मैं बता ना, कई बार ऐसे सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं कि लीगली ये कहता है कि भाई हम सब काम करेंगे, कि पहले गोली चलाएंगे, इंडिकेशन देंगे, सब करेंगे, लेकिन सर्कमस्टांसेस कई बार ऐसे आ जाते हैं कि अगर हम गोली नहीं चलाएंगे इमिडिएटली तो हो सकता है हमें खुद मरना पड़े। जब इमिनेंट डेंजर टू अवर लाइफ, our life and the life of other people and the property of other people, so we can use that force. So that decision has to be taken. That may be wrong and that may be right. ये तो बाद में आगे आने वाली चीजें बताएंगे, but we have to take decision. अगर हमने decision नहीं लिया तो we will not justify our job. We have to take decisions. तो ये था इसमें। और कौन सवाल पूछ रहा है? I am Ishika Shah and my question to you is, police have a lot of negative perspective. How can we become more sensitive towards that? हाँ बेटा, बहुत very important question. देखो सबसे पहले बात ये है कि nature of job जो है हमारी negative है। कैसे? कि we are receiving two persons. One is victim or complainant, the other is aggressor. They both demands right from us. कि भाई मेरा राइट है, ये है कि मेरे को देखो, मेरी बहन को छेड़ दिया। अब एक आदमी है, उसकी सिस्टर को किसी ने, ताकतवर आदमी ने छेड़ दिया, तो उसको पीट तो नहीं सकता। ही विल कम टू द पुलिस ऑफिसर्स कि यार तुम इसका इलाज करो।
अगर मैंने इलाज नहीं किया, मैंने कहा कि भाई ठीक है, क्योंकि दूसरे तरफ भी ह्यूमन राइट्स है ना, आई हैव टू ऑफर हिम चेयर, आई हैव टू ऑफर हिम ए ग्लास ऑफ वाटर, एंड आई वो कहेगा जी बेल मेरा राइट है, यू शुड गिव मी बेल फॉर दिस ऑफेंस। उधर वो सोचेगा यार ये तो पुलिस मिल गई, मैंने मेरी लड़की को छेड़ दिया, पुलिस इसको बैठा के पानी पिला रही है, और ये देखो मेरे साथ ही ऑफिस, मेरे साथ ही अंदर गया था और मेरे साथ ही बाहर आ रहा है। बट वी हैव डन दैट जॉब लीगली, लीगली बिल्कुल ठीक किया है, लेकिन परसेप्शन ऐसा है कि जो पावर ओरिएंटेड पॉलिसी ना, कि पुलिस ऑफिसर के पास जाएगा और थप्पड़ मारेगा, इसको मुर्गा बना देगा, ठीक कर देगा, वो सेटिस्फेक्शन हो जाता है, मुझे कोई केस कुछ नहीं चाहिए, बस काम हो गया मेरा। ये जो है पावर ओरिएंटेड पॉलिसिंग थी, लेकिन अब जब आ गया तो हर आदमी को अपने राइट्स का पता है, उसके ह्यूमन राइट्स है, लीगल राइट्स है, स्टेट्यूटरी राइट्स है, सब आदमी को राइट्स का पता है, तो हमें उसी के ढंग से बिहेव करता। तो इसमें क्या होता है कि हम दोनों पूरी तरह से काम करते हुए भी बिकॉज ऑफ नेगेटिव नेचर वी कैन नॉट गेट बेनिफिट। अब मान लो थोड़ी देर डीडी एमसीडी या कोई और भी डिपार्टमेंट है, आप गए, आपने उसको कुछ दिया एक्स्ट्रा और उसने आपको कह दिया कि ठीक है कमरा बना लो, मैं आपका कमरा नहीं तोड़ूंगा, तो बोथ आर बेनिफिशियरी। आपने 1,00,000 रुपए भी दे दिया उसको, आपको कमरा मिल गया, उसको 1,00,000 रुपए मिल गया, तो बोथ आर हैप्पी, गिवन गिवन, मतलब पॉजिटिव वे ऑफ वर्किंग हो गया, भाई आप कुछ दे रहे हो उसको, उसको मिल रहा है। हमारे पास कुछ ऐसा मिलता बहुत कम है। एक दूसरी चीज जो है परसेप्शन, हमारे पास मुश्किल से 5% आदमी हमारे पास आते हैं पुलिस के पास, लेकिन वो 90% आदमी, 5% जो नहीं आते ना, वो सबसे ज्यादा हमारी परसेप्शन को गलत करते हैं स्टोरी मेकिंग में। ओहो यार पुलिस तो थप्पड़, क्योंकि वो फिल्मों से ले रहे हैं या किसी और चीजों से ले रहे हैं, वो उनके अंदर जो परसेप्शन बना हुआ है, 5% जो आते हैं उनको तो हम 50% को तो हम सेटिस्फाई कर देते हैं, यार पुलिस ने अपना काम किया, लीगली काम किया, इससे ज्यादा वो बेचारे कुछ कर नहीं सकते थे। लेकिन जो 90% आदमी, 5% आदमी जो आज तक हमारे पास कभी आए ही नहीं, वो आदमी हमारे लिए सबसे ज्यादा दुखदायी रहते हैं, क्योंकि वो ब्रिटिश लेगेसी को फॉलो करते आ रहे हैं कि पुलिस होती ही ऐसी है, डराने के लिए होती है, उनके पास जाओ मत, उनके पास वो ऐसा ही करेंगे, वो पैसे लेंगे, वो मारेंगे, पीटेंगे, गाली बकेंगे, जबकि ऐसा पूरी तरह से सच नहीं है। तो परसेप्शन जो है ना, वो आदमी बना रहे जो कभी पुलिस के इंटरेक्शन में कई बार आ नहीं पाते हैं, तो हो सकता है। तो नेगेटिव नेचर ऑफ जॉब जो हमारी है वो हमारे लिए सबसे ज्यादा सिरदर्द है। अगर हमें भी, अब जैसे ना कोरोना में हमने काम किया तो देखो जनता ने हमें बिल्कुल हीरो बना दिया, एक ही तो काम हमें करने को मिला, पॉजिटिव काम था वो, पॉजिटिव काम कि आपने ही हमें हीरो बना दिया, ये तो वो है फ्रंट वॉरियर है, पता नहीं क्या क्या है, कितने मेडल, कितने रिवार्ड दिए, तो पॉजिटिव काम एक मिला हमने, उसमें डिलीवर कर दिया हमने। और कोई सवाल है स्टूडियो से? सर मेरा नाम संदीप अधिकारी है और मेरा सवाल ये है कि जैसे आपने बताया कि आप सालों से इस फील्ड में हैं और आपने बहुत बड़े बड़े केस सॉल्व किए, एनकाउंटर किए हैं और गैंगस्टर के साथ उठना बैठना है, तो इन सब के कारण आपकी फैमिली को कुछ एफर्ट्स आए, ये था। यस, ये बहुत ही बड़े नेचुरल और बड़ा जेन्युइन क्वेश्चन है। मैंने बताया था ना, जब फर्स्ट टाइम मैं कहीं गया था रेड करने के लिए, तो मेरा भी जो है दिल धड़क रहा था और मेरे भी जो है मुझे भी डर लग रहा था, लेकिन फर्स्ट डे, फिर सेकंड डे, फिर थर्ड डे, फोर्थ डे, कभी बिल्डिंगों से कूदते हैं, कभी कुछ होता है, तो धीरे धीरे करके वो डर निकल जाता है। फैमिली के साथ भी ऐसा ही है। जब हम पहले दिन रेड पे गए, रात को नहीं आए, बच्चे नहीं सो पाए, वाइफ नहीं सो पाई, जब तक सुबह हम 4 बजे वापस नहीं पहुंचे, जब तक उनको टेलीफोन से कम्युनिकेशन नहीं हो पाया, उनको मिनट मिनट में ये लगता रहता है यार पता नहीं क्या, क्योंकि ये तो पता ही लग जाता है कि कहीं बाहर गए हैं, एनकाउंट उस पे गए हैं या कहीं सीरियस ऑफेंस पे गए हैं, मेवात में रेड कर गए, कहीं और रेड करने के लिए गए, तो डर लगता रहता है। लेकिन उनके साथ भी क्या है कि कॉट इन द सिस्टम वाली बात है, वो भी धीरे धीरे करके वो भी हमारी जैसे हो जाते हैं। फिर वो पहले दिन सोचेंगे, दूसरे दिन सोचेंगे, 5-6 दिन के बाद वो भी सोचते यार इसका तो डेली का काम है तो बहुत ज्यादा परेशानी की बात नहीं है। और कई इंसिडेंट तो हम बिल्कुल बताते नहीं, उनको कई बार मीडिया से ही पता लगता है, ओहो आज यहाँ एनकाउंटर हो गया था या उनको गोली लग गई थी। जब तक हम कहीं एडमिट ना हो, जब तक हमारे साथ कोई ऐसा ना हो, तो हम अननेसेसरली उनको टेंशन में वैसे ही नहीं डालते, क्योंकि हमारा जॉब ऐसा है, अननेसरली आप अपनी जॉब कर रहे हो, उनकी ज्यादा टेंशन उनकी मत बढ़ाओ। कुछ तो वो तैयार हो जाते हैं मेंटली, और कुछ हम भी उनको फिर वो चीजें नहीं बताते जो चीजें उनके लिए जरूरी नहीं है, क्योंकि कई चीजें बड़ी सीक्रेट भी होती हैं, कई चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट भी होती है, और अननेसरली उनको जो है वो फिर चीजें इंटरेस्ट जनरेट हो जाता है, तो फिर वो फॉलो अप करते हैं, ट्रैक करते रहते हैं, वो ज्यादा दुखदायी होता है। तो इसलिए ये दोनों चीजें हम करते रहते हैं, और सभी की लाइफ फिर जो है जरूर जो है, हाँ सफर तो डेफिनेटली करते हैं, सिर्फ एक दिन सफर जरूर करते हैं जिस दिन फेस्टिवल्स होता है और जब पुलिस ऑफिसर्स बाहर ड्यूटी करता है और वो नहीं पहुंच पाता, वो एक थोड़ा सा टाइम है, लेकिन हमें सेटिस्फेक्शन ये मिलता है कि भाई हम बहुत कुछ दूसरों के लिए कर रहे हैं, अपने लिए तो सभी जी रहे हैं,
कोई आदमी ऐसे भी होने चाहिए जो दूसरों के लिए भी कर ले, दूसरों के लिए भी जिए, तो वो सेटिस्फेक्शन हम कंपनसेट हो जाता है। अगला सवाल पूछूं। नमस्कार सर। सर मेरा नाम आकांक्षा रावत है और मैं आपसे क्वेश्चन चाहती हूँ कि लोग कानूनी कार्रवाई कराने के लिए और डरते हैं, मतलब उसकी वजह से बहुत सारे केसेस बाहर नहीं आ पाते, लोग पुलिस से मतलब डरते हैं कानूनी कार्रवाई कराने के लिए, और तो आपके के अनुसार इसका क्या रीजन और सॉल्यूशन है? बेटे सॉल्यूशन तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये खासकर हमारी जितनी भी विमेन फॉल्स हैं या लेडीज हैं या गर्ल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। ये फैक्ट है कि हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ पर इस टाइप के हरासमेंट और बहुत सारी चीज़ें हैं, और निर्भया के बाद लॉ में भी काफ़ी चेंजेस हुई हैं और काफ़ी हार्श पनिशमेंट भी हुआ है, लेकिन फिर भी ये प्रॉब्लम्स जो है ना, क्योंकि हमारी साइकोलॉजी से रिलेटेड है प्रॉब्लम, हमारे सोशल एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, तो इसका एक तरफा इलाज सिर्फ पुलिस के पास नहीं है, पूरी सोसाइटी के पास ही क्यूमुलेटिव अफेक्ट्स होंगे तभी इसका हमारे पास कोई एक लास्टिंग सॉल्यूशन मिल पाएगा। लेकिन फिर भी आजकल इस समस्या से कि हम मैन टू मैन कंसर्न ना हो, कि हमारी जो सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज हैं वो कम से कम हमारी जो साइट है दिल्ली पुलिस की उस पर सब कुछ है। अब आज की डेट में आपको सब कुछ ऑनलाइन है, आपको जाने की जरूरत नहीं है, और आपने ये बता दिया कि मेरा नाम और पता बिल्कुल सीक्रेट रहे तो वो सीक्रेट ही रहेगा, और खासकर जितने भी हमारे मोलेस्टेशन रेप वगैरह से केसेस हैं या ऐसी शिकायतें हैं उनसे तो लीगली भी हमें उनको सीक्रेट रखना पड़ता है, तो आप उसमें बिल्कुल चिंता ना करें, आप चुपचाप जितनी भी हमारी ये सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज हैं उनके ऊपर भी डाल देंगे तो ऑटोमेटिकली पुलिस जो है हमारे पास, पुलिस जो है पास वो पहुंच जाएगी और पुलिस उसको करेगी। The final question from my side will be, and I would request you to put it in the concise manner so that we can finally end the program, that since you have been for so long in police, based on your experience, what would you suggest? Any such improvement, any such reform which you feel should be taken up in the police force? बिल्कुल, बहुत ही रेलिवेंट और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है। मैं इसके लिए आप वैसे भी खैर अच्छी चीज़ थी कि जो आपने ये पूछा है कि कैसे चेंज पुलिस सिस्टम में कैसे आए। अब जैसे स्टूडेंट हमें समझते हैं कि वी आर पावर ड्रंक, इंटेलिजेंस या समझते हैं कि वी आर अनफॉर्चुनेटली प्लेस्ड इन इलिटरेट पर्संस, बिजनेसमैन समझते हैं करप्ट हैं, पॉलिटिकल लीडर समझते हैं कि भाई एजेंट ऑफ राइवल पार्टी है, ठीक है, रिलीजियस लीडर समझते हैं ये तो बिल्कुल इमोरल है, सिविल सर्वेंट समझता है कि ये प्रोफेशनल एथिक्स इनके पास नहीं है, और ये जजेस समझते हैं ये अपना काम ढंग से नहीं कर पा रहे। सारे ही सेगमेंट सोसाइटी के हमें कुछ ना कुछ समझते हैं, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं तो प्रॉब्लम में है हमारे सिस्टम में, ये बात फैक्ट है, इसमें ऐसा नहीं है कि परसेप्शन गलत बना हुआ है, ये बिल्कुल सही बना हुआ है परसेप्शन, लेकिन धीरे धीरे ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, मैंने बताया ना कि जैसे जैसे हम अपने माइंड सेट को पावर ओरिएंटेड सिस्टम से सर्विस ओरिएंटेड सिस्टम में लाएंगे, जब हमें ये पता लगेगा कि वी आर द सर्वेंट ऑफ द सोसाइटी, वी आर नॉट हेयर टू रूल देम, वी आर नॉट हेयर टू गाइड, मतलब उनको जो है धमकाने के लिए नहीं है, उनके राइट्स हैं कुछ उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, तो जैसे सर्विस ओरिएंटेड हमारा माइंड सेट बन जाएगा, हमारा डंडा तो ले लिया, हमारा डंडा बिल्कुल रिमूव कर दिया, हमारी वर्दी भी चेंज कर दी, हमारा एक्सटीरियर तो चेंज हो गया, लेकिन स्टिल अवर माइंड सेट हैज नॉट बीन चेंज्ड, वो अब भी ब्रिटिश लेगेसी से चलता है, तो हमारा जो ट्रेनिंग ओरिएंटेशन है वो चेंज करने पड़ेंगे, हमारा बिहेवियरल ट्रेनिंग चेंज करनी पड़ेगी, हमें जो प्राइवेट सेक्टर्स जो हैं उसको हमें इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा, जिससे कि ये सारा मॉड्यूल से, और सबसे पहले हमें ये मानना पड़ेगा टू एक्सेप्ट ए नीड ऑफ चेंज, कि हमें चेंज होना है, सबसे पहले ये मानना पड़ेगा, फिर और चेंज हमारे बेनिफिट के लिए, ये भी मानना पड़ेगा कि ये जो चेंज होगी ये हम पुलिस के बेनिफिट के लिए होगी, पुलिस के नुकसान में नहीं होगी, ठीक है, और उसके बाद है कि ये चेंज अगर होगी तो रिवार्ड हमें मिलेगा, बेनिफिट हमें मिलेगा, पॉजिटिव हमारा फेस जो है आएगा सामने, और हम फिर इनोवेटिव और मॉडर्न स्टेप्स लेंगे हमारे आप को ओवरऑल को चेंज करने के लिए, ब्रिंगिंग एटीट्यूड चेंजेस और इंस्टीट्यूशनल चेंजेस, और ये तो फिर हमारे चले ही चलेंगे, पुलिस कमीशन की जो रिपोर्ट है वो एक रूटीन के हमारे हैं सिस्टम, वो चलेंगे, लेकिन बेसिक जो मैं प्रॉब्लम समझता हूँ, मैंने एक तरफ एनकाउंटर भी किए हैं और दूसरी तरफ पब्लिक सर्विसेज के मैं जाऊँ, मैं एक छोटा सा आपको एक मिनट लूंगा, जब मैं पुलिस स्टेशन में था तो क्या होता है कि एक आदमी रेफर जो आदमी आता है ना ऊपर से जो है वो आता अपनी गाड़ी में आता है, हिमाकत के साथ आता है, वो कहता मैं एसएचओ से मिलना है, फला ऑफिसर ने मुझे भेजा, वो आएगा भी चाय भी पिएगा
और धमक से आएगा और उसको मेरा कांस्टेबल जो संतरी है वो भी नहीं रोकेगा, मेरा ड्यूटी अफसर भी कहेगा सर ये भेजे हैं आप इनसे मिल लीजिए, चाहे उसकी बातें गलत हो या सही हो बाद में डिसाइड करेंगे, लेकिन वो ही हैज गॉट ऑल द पावर टू मीट मी इन ऑफिस फोर्सफुली विद रेफरेंस। अब वो तो झुग्गी वाले हैं बेचारे जो सुबह से शाम तक एक SHO जिनके लिए भगवान है उससे ज्यादा उनके पास कोई पावर नहीं है, उनके लिए सारी अल्टीमेट अथॉरिटी ही SHO है, उससे मिलने के लिए वो तड़पते रहते हैं देखते रहते हैं, वो कभी संतरी गुर्गी डाल देता है कि कहें अभी SHO साहब नहीं अभी सो रहे हैं दही बार आइए, वो जो कंसेप्ट है ना जो ये क्या है वी आर सर्विंग द इंटरेस्ट ऑफ डोमिनेंट क्लास एंड वी आर रेगुलेटिंग द कंडक्ट ऑफ पुअर पीपल। ये जब चेंज नहीं होगा जब तक पुलिस में कभी सुधार की गुंजाइश नहीं, हमें यह सोचना पड़ेगा कि वी आर नॉट हेयर टू सर्व द इंटरेस्ट ऑफ डोमिनेंट क्लास, वी हैव टू सर्व द इंटरेस्ट ऑफ डिजर्व्ड क्लास, जिसके जो आया है क्राइम होने के साथ उसके इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए हम डोमिनेंट क्लास के जब तक इंटरेस्ट को सर्व करते रहेंगे तब तक हम किसी नतीजे में नहीं पहुंचे। जी थैंक यू राजेंद्र जी, आपने तो सारी अच्छी बातें बताई लेकिन जो आखिरी बात बताई वो मेरे ख्याल में सारी चीजों पे भारी है, क्योंकि हम लगातार टीचिंग में भी मीडिया की हम पढ़ाई करते हैं करवाते हैं, सबसे खास बात जर्नलिज्म में भी हम यही बताते हैं कि वी हैव टू डू आवर जॉब इन ए मैनर वेयर इन जो हम वॉइसलेस को वॉइसलेस देने की बात करते हैं, जिसके पास आवाज़ नहीं है उसी को हमें पहले देखना है, तो वही बात आपने कही कि जो सबसे कमज़ोर आदमी है उसको हमें पहले तरजीह देनी है, जब वो होगा तभी सुधार होगा, तो ये बात पुलिस के लिए भी उतनी सही है मीडिया के लिए भी उतनी ही सही है। तो मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने इतनी महत्वपूर्ण और इतनी अच्छी बात के साथ इस कार्यक्रम का अंत किया, और हम आपका दिल से आभारी हैं कि आपने इतना टाइम दिया और इतनी अच्छे तरीके से इतनी अच्छी बातें हम सबको और हमारे मीडिया के अध्यापकों को और छात्रों को बताई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक्स सर। The first impression that comes to our mind about any college, tall buildings, big classrooms, large lobby areas, thick books, IT labs, assignments, class tests and projects, nothing besides that. Every hour, minute, second spent here help us carving and shaping our persona, cultivating innovative mindsets for the challenging world. Learning is a lifelong process. Sharing knowledge, inculcating values of life, spark the innovative horizons of mind. Fun and frolic is the nature of every nook and corner here. A daily dose of thrill we are sure to get here.